Firstly, subscribe our Easy Solve YouTube channel and turn on notification button for more. हेलो दोस्तों, इजी सॉल्व यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो आज का जो क्वेश्चन है सीटेट जुलाई 2019 का है। 2019 का है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आज हम लोगों को सॉल्व करते जा रहे हैं। तो यहाँ पे हम लोगों को बोला है वन साइड ऑफ ट्रायंगल इज 5 सेंटीमीटर एंड अदर साइड इज 10 सेंटीमीटर एंड इट्स पेरीमीटर p सेंटीमीटर वेयर p इज एन इंटीजर। द लिस्ट एंड ग्रेटेस्ट पॉसिबल वैल्यूज ऑफ p का लिस्ट एंड ग्रेटेस्ट पॉसिबल वैल्यू निकलना है हम लोगों को। तो हम लोगों को बोला है कि एक त्रिभुज है, मान लीजिए एक त्रिभुज है। तो इसका दो साइज दिया हुआ है, 5 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर। तो ऑब्वियसली 5 सेंटीमीटर इस साइड होगा क्योंकि ये छोटा साइड है, और 10 सेंटीमीटर मान लेते हैं यहाँ पे। तो अभी पेरीमीटर निकालने के लिए हम लोगों को इस साइड का वैल्यू निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं और एक साइड में ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है, देख लीजिए। तो इस साइड 5 सेंटीमीटर होगा, ठीक है, और 10 सेंटीमीटर मान लेते हैं इस साइड है। तो ये वाला कितना होगा ये निकालना है। तो ठीक है, तो हम ट्रायंगल का ये एक नियम है कि इसका जो छोटा दो साइड है और छोटा दो साइड ऐड करने से बड़ा साइड से बड़ा होता है। इस मतलब ये दो इसका ये साइड भी छोटा है और ये साइड भी छोटा है और ये सबसे लंबा साइड है, ठीक है। तो त्रिभुज का ये नियम है कि इसका ये छोटा दो साइड ऐड करने के बाद ये बड़ा साइड से भी बड़ा होगा। मतलब ये दोनों साइड ऐड करने के बाद हम लोगों को क्या मिल रहा है 15, ठीक है। तो ये वाला 15 से थोड़ा कम होना चाहिए। मतलब ये बोला है कि यहाँ पे p एक इंटीजर है, मतलब 15 से कम कितना होगा 14, मतलब इस साइड 14 होगा, ठीक है ना। तो ठीक है, मान लेते हैं यहाँ पे अगर ये बड़ा साइड है, ट्रायंगल का इस साइड तो बड़ा ही होता है और ये दोनों साइड छोटा है। तो ये साइड मिल गया हम लोगों को 5 सेंटीमीटर, ये बड़ा साइड मिल गया 10 सेंटीमीटर। अभी देखिए ये दो छोटा साइड ऐड करने के बाद हम लोगों को इससे बड़ा वैल्यू निकालना पड़ेगा। तो इसमें इस साइड में क्या हो सकता है, इससे बड़ा होने के लिए 6 मिनिमम 6 हो सकता है। 6 5 हो गया 11, मतलब ये लिस्ट वैल्यू है, 10 से एक ज़्यादा ही है ये लिस्ट वैल्यू और ये ग्रेटेस्ट वैल्यू, ठीक है। तो इस साइड में मिल गया हम लोगों का 14 और इस साइड मिल गया 6। तो अभी देखिए इस साइड इस त्रिभुज का पेरीमीटर कितना आ रहा है, 10 और 5 15 और प्लस हो गया 14, तो आ रहा है 9 और 2। यहाँ पे कितना आ रहा है देखिए, ये दो छोटा साइड ऐड करने के बाद इसका इससे बड़ा हो रहा है ना। देखिए 6 और 5 11 इससे बड़ा हो रहा है, ठीक है। 6 और 5 11 और प्लस 10, तो अभी वैल्यू आ रहा है 10 और 11 21, ठीक है। तो हम लोगों का लिस्ट वैल्यू आ गया है 21 और ग्रेटेस्ट वैल्यू 29। देखिए लिस्ट है 21 और ग्रेटेस्ट 29, ये वाला करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, यहाँ पे एक नंबर सीरीज दिया हुआ है। तो इसका मीडियन बताया है कि x है, ठीक है। और यहाँ पे जो 8 है, ये वाला 8, इसको अगर हम लोग 18 से रिप्लेस कर देते हैं, मतलब 8 का जगह अगर 18 कर देते हैं तो इसका मीडियन आता है y। तो हम लोगों को बोला है कि इसका मीडियन x और रिप्लेस करने के बाद 18 से रिप्लेस करने के बाद इसका मीडियन y, मतलब x और y का एडिशन क्या होता है, दोनों को ऐड करने के बाद क्या होता है, क्या आंसर आता है, निकलना है हम लोगों को। तो इस तरह क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए हम लोगों को पहले
इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख लेना है ये सारे डाटा। यहाँ पे जितने सारे डाटा दिया हुआ है ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना है हम लोगों को। मतलब पहले सबसे छोटा वाला 8, उसके बाद बड़ा वाला 9, ठीक है, ऐसे लिखना है हम लोगों को। तो मैं लिख लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने लिख लिया है इंक्रीजिंग ऑर्डर में। देखिए 8, 9, 13, 14 4 है, और 15 3 को है, और 16 2 है, और 17 2 है। लिख लिया है मैंने यहाँ से देख के यहाँ पे। तो अभी हम लोगों का मीडियन निकालना है। मीडियन निकालने के लिए हम लोगों को ये गिनती करना है यहाँ पे कितने सारे नंबर्स हैं, ठीक है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 नंबर है, ऑड नंबर है। 15 ऑड नंबर होने से हम लोगों को एक फार्मूला है कि 15 + 1 डिवाइडेड बाई 2। ये जितने सारे नंबर है इसके साथ 1 जोड़ देना है, फिर 2 से डिवाइड करना है, आ जाएगा हम लोगों का 8। तो मतलब 8 नंबर टर्म ही होगा हम लोगों का मीडियन। 1 2 3 4 5 6 7 8, मतलब ये वाला होगा हम लोगों का मीडियन। मतलब यहाँ पे जो x दिया हुआ था इसका मीडियन आ गया। x = हम लोगों को 14 मिल गया। और अभी बोला है कि 8 को हम लोग 18 से रिप्लेस करना है। मतलब 8 को हम लोगों को 18 बना देना है, ठीक है। 18 अगर बना दिया हम लोगों ने तो ये 18 यहाँ पे रहेगा क्या? नहीं, यहाँ पे बिल्कुल नहीं रहेगा, क्योंकि ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखा हुआ है। 18 डायरेक्ट चला जाएगा वहाँ पे, क्योंकि सबसे बड़ा है 18, 17 के बाद 18 आएगा, ठीक है। तो अभी क्या होगा, हम लोगों का टोटल नंबर ऑफ कितना है यहाँ पे 15। तो मतलब 8 नंबर हम लोगों का मीडियन होगा। तो अभी हम लोगों का मीडियन कितना होगा, देखिए 8 नंबर, 1 2 3 4 5 6 7 8 नंबर। अभी हो रहा है 15 हम लोगों का मीडियन। मतलब y = हम लोगों को मिल गया है 15। अभी दोनों का सम कितना आ रहा है, देखिए 15 और 14 अगर हम लोग ऐड करेंगे तो आ जाएगा 29, ठीक है। 29 तो आ गया है ना। तो अभी ये 29 ही हम लोगों का आंसर निकल गया। देखिए ऑप्शन नंबर 1 करेक्ट आंसर है। तो दोस्तों इस तरह का सीटेट का जो मैथ्स का क्वेश्चन है वो हम लोग एक एक करके सॉल्व करते रहेंगे। और आप लोग हमारा इस वीडियो के साथ जुड़े रहना और चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, यानी कि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो, और अगली सीटेट के लिए प्रिपेयर होना। धन्यवाद।